उत्कर्ष अकेडमी मंडला के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं भारत के प्रमुख पठार। आज भारत के प्रमुख पठार ज्योग्राफी की संख्या का आज का लेक्चर है ना। आज हम पढ़ेंगे भारत में जितने भी जहाँ भी पठार हैं उनको हम एक एक करके अध्ययन करेंगे। दोस्तों, इस प्रकार से मैंने एक मैप को डिजाइन किया है। आप लोग भी मैप को डिजाइन कर सकते हैं। वीडियो को रोक करके शॉर्ट स्क्रीन ले करके इस डायग्राम को बना सकते हैं। और आप लोगों के पास एटलस है तो बहुत ही अच्छी बात है कि आप वहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अंतिम में वीडियो को देखने के बाद लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर करें। दोस्तों, सबसे पहले हम पढ़ेंगे लद्दाख का पठार। लद्दाख का पठार, ये लद्दाख का जो पठार है आप लोगों को पता होनी चाहिए, ट्रांस हिमालय की जो दूसरी श्रेणी है लद्दाख श्रेणी, उसके अंतर्गत आता है लद्दाख का पठार, जो कि भारत का सबसे ठंडा पठार भी है। और दूसरी बात कहें तो लद्दाख के पठार को ठंडा मरुस्थल भी कहते हैं। तो दो बातें बहुत ही महत्वपूर्ण है लद्दाख के पठार से। ये पूर्णतः है जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। तो दोस्तों, इन चीज़ों को आप लोग नोट भी करते जाएंगे और अपनी नोट्स भी बनाते जाएंगे। इस तरीके से मैं आप लोगों को यहाँ पे डिस्क्राइब करूँगा, आप लोग नोट करते जाएंगे। वीडियो को रोक करके यदि आप लोगों को समझ में नहीं आता तो, और धीरे धीरे वीडियो को प्ले करते जाइए और देखते जाएंगे। इसके बाद दोस्तों, सेकंड नंबर है मालवा का पठार। मालवा का पठार ये दिख रहा है आप लोगों को। मालवा का पठार मुख्य रूप से मध्य प्रदेश में, लेकिन इसका कुछ भाग आप लोगों को उत्तर प्रदेश में और कुछ भाग राजस्थान में देखने को मिलेगा। दोस्तों, मालवा के पठार की बात करें तो यह बिसाल्ट चट्टानों से बना है। और बिसाल्ट चट्टानें जब पर्यावरण के संपर्क में आती हैं तो अधिक ताप व दाब के कारण ये जो चट्टानें होती हैं धीरे धीरे टुकड़े में टूटने लगती हैं। और जब धीरे धीरे टुकड़ों के रूप में टूटने लगती हैं वो काली मिट्टी का निर्माण करते हैं। और काली मिट्टी बता दूं आप लोगों को दोस्तों, सबसे ज्यादा काली मिट्टी उत्पादन होता है तो कपास का उत्पादन होता है, इसलिए इसे कपासी मिट्टी भी कहते हैं। और दूसरी चीज इसको रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। तो ये काली मिट्टी है। लेकिन मालवा का पठार मुख्य रूप से कपास और सोयाबीन के उत्पादन के लिए जाना जाता है। मालवा के पठार से एक नदी निकलती है, मतलब यहीं से एक नदी गुजरती है, क्षिप्रा नदी, जिसे मालवा की गंगा भी कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों, और हम इसके बारे में बात करें तो सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन मालवा के पठार में होगा, इसलिए सोयाबीन अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश से मिलता है ना। इसके बाद देखें तो बुंदेलखंड का पठार। बुंदेलखंड का पठार भी हमको दो भागों में, मतलब दो राज्यों में देखने को मिलेगा। ज्यादा से ज्यादा विस्तार इसका मध्य प्रदेश में है और कुछ हिस्सा उत्तर प्रदेश में है। तो दो राज्यों में बुंदेलखंड का पठार का विस्तार है। यहाँ पर बुंदेलखंडी भाषा बोली जाती है, बुंदेली लोग रहते हैं तो बुंदेली भाषा बोली जाती है। इसके बाद दोस्तों, बाजू में आपको मिलेगा बघेलखंड का पठार। ये बघेलखंड का पठार जो है ये भी एमपी में ही है, लेकिन कुछ हिस्सा उत्तर प्रदेश का जो मिर्जापुर वाला क्षेत्र है, मिर्जापुर वाला क्षेत्र ये हिस्सा थोड़ा सा उत्तर प्रदेश में चला जाता है। तो बघेलखंड और बुंदेलखंड दोनों जो हैं पठार मध्य प्रदेश में अधिक विस्तृत हैं और थोड़ा थोड़ा उत्तर प्रदेश में विस्तृत है। ये चीज अपन लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। इसके बाद बात करते हैं रीवा पन्ना का पठार। रीवा पन्ना का जो पठार है दोस्तों, वो पूर्ण रूप से है ना एमपी में मिलेगा। वहां पे दो जिले मिलेंगे एमपी के, रीवा और पन्ना जिला। रीवा और पन्ना जिला, तो रीवा पन्ना का पठार के नाम से उन्हीं जिलों पे रख दिया गया जिसे रीवा पन्ना के पठार के नाम से जाना जाता है। रीवा के पन्ने के पठार की बात करें हम लोग तो यहाँ पर आप लोगों को सोना मिलता है। पन्ना में आप लोगों ने देखा होगा, है ना, पन्ना में सोना हीरा मिलता है ना, पन्ना में। और देखें तो थोड़ा सा खनिज संपदा की दृष्टि से ये थोड़ा अधिक महत्वपूर्ण है। ये है रीवा पन्ना का पठार। पन्ना जिले में सोना मिलता है, आप लोग सभी जानते हो, मध्य प्रदेश के रहने वाले तो जानते ही होंगे। इसके बाद आप लोग देखेंगे नीचे जो दिख रहा है छोटा नागपुर का पठार। छोटा नागपुर के पठार की बात करें तो ये नागपुर में नहीं है ना, नागपुर महाराष्ट्र में पड़ता है दोस्तों। तो कुछ लोगों को लगता है कि छोटा नागपुर मतलब नागपुर में होगा, छोटा सा पठार होगा, इसलिए उसको कहा जाता है छोटा नागपुर का पठार। पर ऐसी बात नहीं है दोस्तों। छोटा नागपुर का पठार ज्यादा से ज्यादा इसका विस्तार देखा जाए तो झारखंड में मिलेगा। कुछ इसका भाग आप लोगों को छत्तीसगढ़ में मिलेगा, कुछ भाग इसका उड़ीसा में मिलेगा। इस प्रकार से 3-4 राज्यों में इसका विस्तार है, झारखंड, छत्तीसगढ़,
उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में कुछ इसका हिस्सा आता है, कुछ हिस्सा हल्का सा आंशिक रूप से आंध्र प्रदेश चला जाता है, तो उसको अपन लोग नहीं मानेंगे। तो देखा जाए तो मुख्य रूप से छोटा नागपुर का पठार 4 राज्यों में विस्तार है। छोटा नागपुर के पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम है पारस। छोटा नागपुर के पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम है दोस्तों पारस। और छोटा नागपुर के पठार से निकलती है एक नदी, कौन सी है? उसका नाम है दामोदर नदी। जो दामोदर नदी है वो छोटा नागपुर के पठार को 2 भागों में बांटती है। ऊपर वाला भाग मतलब कहना चाहिए जो उत्तरी भाग है ना, जो उत्तरी भाग है ऊपर वाला, और ये नीचे दक्षिणी वाला। तो दक्षिणी वाले भाग को कहा जाता है दोस्तों रांची का पठार, है ना, रांची का पठार। और जो उत्तरी वाला भाग उसको कोडरमा नाम दिया जाता है, कोडरमा। इस तरीके से दामोदर नदी 2 भागों में इसको बांटती है। इसके बाद दोस्तों इसे हम लोग कहते हैं भारत का रूर। भारत के रूर की संज्ञा देते हैं छोटा नागपुर के पठार को। इसकी तुलना क्यों करते हैं रूर शब्द से? तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि रूर प्रदेश मिलेगा आपको, है ना, कहाँ पर मिलेगा रूर प्रदेश आप लोगों को मिलेगा। तो इसके बारे में अपन लोगों को तुलना करना है तो आप लोग को जर्मनी जाना पड़ेगा, नहीं जा सकते तो आप जीएस में पढ़ ही सकते हैं, है ना। जर्मनी में एक नदी है रानी नदी, जिसकी एक सहायक नदी है, कौन सी नदी? रूर नदी। और रूर नदी के आसपास क्षेत्रों में पाया जाता है कोयला, तो उस क्षेत्र को कहा जाता है रूर प्रदेश। उसी की तुलना के आधार पर हमारे भारत में भी ये खनिज संपदा की दृष्टि से बहुत ही समृद्ध क्षेत्र है। कोयला भी यहाँ पे पाया जाएगा। लगभग में देखा जाए तो सभी प्रकार की धातुएं, खनिज संपदा आप लोगों को छोटा नागपुर पठार में देखने को मिल जाएगी। इसलिए इसे भारत का रूर से संबोधित किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर खनिज संपदा दृष्टि से काफी पर्याप्त और समृद्ध क्षेत्र है। छोटा नागपुर के पठार की बात करें तो यह 4 राज्यों में विस्तृत है और यहाँ से दामोदर नदी निकलती है। ये बात भी खास तरीके से ध्यान रखना है आप लोगों को, है ना। और इसकी सबसे ऊंची चोटी क्या है? पारस है। तो इसकी सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ, है ना, पारस भी कह सकते हैं, कुछ लोग बुकों में पारसनाथ भी लिखा है, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। इसके बाद दोस्तों नीचे एक और पर्वत मिलेगा आपको, दंडकारण्य का पर्वत। तो दंडकारण्य का पर्वत ये आपको आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में 3 राज्यों में इसका विस्तार देखने को मिलेगा। आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। आप लोगों को साफ क्लियरिटी से दिखता होगा, मैंने मैप को डिजाइन किया है, ये है दंडकारण्य का पठार। तो आप लोगों को थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है और कुछ नहीं। यहाँ से महानदी और गोदावरी जैसी नदियाँ बहती हैं, ध्यान रखेंगे। दंडकारण्य के पठार से महानदी और गोदावरी नदी लंबी बड़ी नदी हैं जो कि बहती हैं। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है और इसे दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है। महानदी छत्तीसगढ़ से निकलती है, ये चीज़ भी आप लोगों को पता होगा। इसके बाद बाजू में देखना दोस्तों, ये हरा कलर से मैंने इसको मार्क किया है, तेलंगाना का पठार। एक्चुअली ये आंध्र प्रदेश का ही हिस्सा था, लेकिन 2 जून 2014 को तेलंगाना एक नया राज्य बना, जब से तेलंगाना एक अलग पूर्ण रूप से स्वतंत्र रूप से एक नया राज्य का दर्जा के रूप में उभर कर आया। तो उसके अंतर्गत जो पठार आता है दोस्तों, उसे कहते हैं तेलंगाना का पठार। तेलंगाना का पठार तेलंगाना राज्य में मुख्य रूप से विस्तृत है और इसके बारे में कुछ खास है नहीं, है ना। बस तेलंगाना का पठार तेलंगाना राज्य में है, इतना हम लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद बात करें दोस्तों तो तमिलनाडु का पठार। तो तमिलनाडु का पठार आप लोगों को तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। तमिलनाडु का पठार आपको तमिलनाडु राज्य में मिलेगा। यहीं पर आप लोगों को तमिलनाडु में नीलगिरी की पहाड़ियां हैं और कार्डेमम की पहाड़ियां हैं। इस तरीके से जो पहाड़ियां हैं वो भी सब कहाँ मिलेंगी? तमिलनाडु मिलेंगी। इसके बाद ऊपर कर्नाटक का पठार, ये मैंने रेड कलर के मार्क से मैंने डिजाइन किया है। कर्नाटक का पठार, इसका मुख्य विस्तार कर्नाटक राज्य में है और इसके उत्तरी भाग को, ये उत्तरी वाले भाग को बोलते हैं मलंद और इसके दक्षिणी वाले भाग को कहते हैं मैदान। और दोस्तों ये भी बता दूं, कर्नाटक का जो दक्षिणी भाग है वहाँ से जो सीमा बनती है या इसका दक्षिणी भाग से लगा हुआ है नीलगिरी की पहाड़ियाँ। कर्नाटक के पठार में यहाँ से दक्षिणी भाग से लगी हुई हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि नीलगिरी की पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को दोनों को जोड़ती हैं। फिर इसके बाद है महाराष्ट्र का पठार।
महाराष्ट्र का पठार को ही हम दूसरे नाम से दक्कन का पठार के नाम से भी जानेंगे। महाराष्ट्र का पठार या दक्कन का पठार, यह मुख्य रूप से देखा जाए तो महाराष्ट्र मिलेगा, लेकिन कुछ हिस्सा एमपी में भी मिलता है इसका। तो महाराष्ट्र का पठार यहाँ देखा जाए, महाराष्ट्र के पठार में तो इसकी जो उत्तरी सीमा है वो ताप्ती नदी बनाती है। आप लोगों को पता होना चाहिए, यहाँ से महेंद्र है ना, यहाँ से कौन सी श्रेणी है, मैकाल श्रेणी से नर्मदा और ताप्ती नदी निकलती हैं, फ्रेंच घाटी में बहते हुए इस अरब सागर बहती हैं। तो जो ताप्ती नदी है वो ताप्ती नदी दक्कन के पठार की उत्तरी सीमा बनाती है, या महाराष्ट्र के पठार की उत्तरी सीमा बनाती है। गोदावरी नदी जो है वो क्या करती है, इसे दो भागों में बांटती हुई निकलती है। तो एक बना देती है तेलंगाना का पठार और एक बना देती है कर्नाटक का पठार। एक्चुअल में दोस्तों बता दूं, ये पूरा जो तेलंगाना का पठार है, कर्नाटक और महाराष्ट्र, ये पूरा दक्कन प्लेटू है, पूरा दक्कन का पठार है। लेकिन यहाँ से गोदावरी नदी निकलने के कारण ये दो भागों में बांट देती है, एक भाग तेलंगाना का पठार, एक भाग बन जाता है कर्नाटक पठार। यहाँ से निकल जाती है गोदावरी नदी, इस तरीके से दो भागों में बांट देती है इसे। और ऊपरी वाला भाग तो है खैर, है ना, ऊपरी वाला भाग तो है महाराष्ट्र का पठार। इसके बाद महाराष्ट्र का पठार हो गया, हम ऊपर देखते हैं तो हमें मिलेगा मालवा का पठार। मालवा का पठार दोस्तों ये मुख्य रूप से मैंने बता ही दिया, अभी थोड़ी देर पहले चर्चा किया था कि मध्य प्रदेश मिलेगा, कुछ हिस्सा इसका राजस्थान मिलेगा और कुछ हिस्सा यूपी मिलेगा। यहाँ से क्षिप्रा नदी बहती है, तो क्षिप्रा नदी बहने के कारण क्या होगा, मालवा की गंगा कौन सी नदी कहते हैं, क्षिप्रा नदी कहते हैं, ये होगा। इसके बाद दोस्तों एक चीज और है, हमने एक और नहीं बनाया, रॉयल सीमा का पठार। ये कर्नाटक व आंध्र प्रदेश मिलेगा, कर्नाटक व आंध्र प्रदेश मिलेगा रॉयल सीमा का पठार। इसके बाद एक लास्ट पठार है दोस्तों, उसको हमने थोड़ा सा भी बनाया नहीं, मैप में हमने डिजाइनिंग नहीं किया, मेघालय का पठार। तो उसको थोड़ा सा अपन देख लेते हैं, मेघालय का पठार को बना लेते हैं। तो आप लोगों को बता दूं मैं, मेघालय का पठार कहाँ मिलेगा, तो मेघालय का पठार मेघालय राज्य मिलेगा। आप लोगों को पता होना चाहिए यहाँ पे राज्यों का विस्तार कैसा है, आना मम्मी, ध्यान रखना इस कोड वर्ड को, आना मम्मी। आना मम्मी से मतलब सबसे पहले आप लोगों को अरुणाचल प्रदेश, ना से आपको मिलेगा नागालैंड, माँ से मिलेगा मणिपुर और माँ से लास्ट में मिलेगा मिजोरम। फिर आपको यहाँ मिलेगा त्रिपुरा और यहाँ पे मिल जाएगा मिजोरम। तो दोस्तों ये है मिजोरम, यही है मिलेगा आपको मेघालय का पठार। मेघालय का पठार के अंतर्गत अपन 3 श्रेणियां देखेंगे, वो है खासी, गारो, जयंती। ये मिलेगी दोस्तों आप लोगों को गारो, फिर यहाँ पे मिलेगी खासी और तीसरा है जयंती। तो खासी, गारो, जयंती प्रमुख रूप से 3 चीज हैं मेघालय के पठार के अंतर्गत आती हैं। तो इस तरीके से देखो दोस्तों, भारत के प्रमुख पठारों के बारे में मैंने आप लोगों को डिस्क्राइब कर दिया है, कहाँ पे कौन से राज्य हैं, ये सारी चीज मैंने आप लोग क्लियर कर दिया। तो आई होप आप लोगों को यदि वीडियो पसंद आया होगा तो आप लोग वीडियो को देखने के बाद लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, मैं उतने ही ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा और उतनी अच्छी क्वालिटी की बनाऊंगा। तो धन्यवाद।